तो है गाइस, मैं और राजीव और आप देख रहे हो माई स्मार्ट ऐप। तो दोस्तों, आप बहुत ही ज़्यादा पबजी खेलते हो और आप सोच रहे हो कि यूट्यूब पे एक चैनल बनाएं, गेमिंग चैनल, और वहाँ पे गेम प्ले अपलोड करें। तो भाई ऐसे बहुत बंदे हैं आप में से। और गेम जब भी वो स्क्रीन रिकॉर्ड करती है तो कौन से स्क्रीन रिकॉर्डर यूज़ करना चाहिए और कैसे अच्छी साउंड क्वालिटी जो आपकी रिकॉर्ड होगी। तो इस वीडियो पे मैं तुम लोग को एक ट्रिक बताऊंगा। ऐसे बहुत ज़्यादा लोग गेम प्ले करते हैं, मैंने भी देखा हूँ यूट्यूब पे, लेकिन उसकी जो गेम प्ले की साउंड है वो प्रोफेशनल जो यूट्यूबर हैं, जो गेमिंग चैनल जैसे डायनामिक गेमिंग बोले या बड़े बड़े जो गेमिंग चैनल है उसकी जैसे नहीं आता। तो दोस्तों, उन लोगों के पास तो बड़ा सा सेटअप है और उनके रूम पे काफ़ी ज़्यादा नॉइज़ भी नहीं रहता है। इसके कारण वो लोग जो है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की साउंड को रिकॉर्ड कर लेते हैं। बट आपके पास ऐसा नहीं है और आप सोचते हो कि रोड पे हम गेम खेलते हैं और रोड पे गाड़ी जा रहा है, बहुत ज़्यादा साउंड हो रहा है और उसके अंदर आप जो अपनी मोबाइल की जो गेम प्ले की साउंड है वो भी अच्छी तरीके से रिकॉर्ड नहीं हो रहा है। तो गाइस, आपने मेरी वीडियोस को देखा है पहले, जो गेम प्ले की साउंड भी अपनी सुने। यहाँ पे कोई भी आपको बैकग्राउंड नॉइज़, कोई भी साउंड नहीं सुनने को मिलेंगे, सिर्फ और सिर्फ गेम की साउंड को सुनने को मिलेंगे। तो गाइस, इस चैनल पे मैंने वीडियो मेकिंग स्टोरी टिप्स की वीडियो बनाते रहता हूँ। सो भाई, यूट्यूब पे वीडियो बना रहे हो, कोई भी चैनल हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं वीडियो मेकिंग और एडिटिंग की हेल्प करते रहता हूँ। और गाइस, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि वीडियो को बट आप एंड तक देखना। 2-1 मिनट देख के छोड़ दोगी तो आपकी कोई फ़ायदा नहीं होगी। तो आप वीडियो को बस पूरा देखना। और गाइस, वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई अभी टाइम है, क्योंकि बात पे याद नहीं रहेंगे। तो मैं तुम लोगों को एक ट्रिक बता रहा हूँ जिसके कारण तुम अच्छी क्वालिटी की साउंड रिकॉर्ड कर सकती हो। और कौन सी स्क्रीन रिकॉर्डर आपको यूज़ करना है जो सबसे बेस्ट है, मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ी सी गेम प्ले और मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, आप इसकी सिर्फ साउंड सुने। ओके, तो मैंने यहाँ पे एक स्क्रीन रिकॉर्डर को यूज़ किया हूँ और मैं हमेशा ऐसी स्क्रीन रिकॉर्डर को यूज़ करता हूँ, एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर। क्योंकि गाइस, इसकी जो साउंड क्वालिटी होती है ना, काफ़ी अच्छी होती है। जब आप स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहे हो, जब आप अपनी वॉइस को दे रहे हो, वो उस टाइम ये काफ़ी ज़्यादा विदाउट माइक्रोफोन की भी ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी लेती है और आपकी पॉपअप फिल्टर इस पर हो जाती है। मुझे ऐसा लगता है और काफ़ी अच्छे लगते हैं, इसीलिए मैं इसको रख देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे जो टाइमर या जो बटन दिखता है ऑफ ऑन की, आप अदर्स कोई एप्लीकेशन यूज़ करोगी तो उस पर आपको दिखेगा, लेकिन इस एप्लीकेशन पे आप इसकी जो टाइमर ऑन ऑफ पॉज की बटन है, इसको ऑफ हाइड कर सकती हो स्लाइड करके। और उसके बाद आप जब भी गेम को रिकॉर्ड करने की सोच रहे हो, आपके पास तो एक हेडफोन होगी ना, तो आप गेम को ऑन करके अपने हेडफोन को डाल दो अंदर। उसके बाद हेडफोन की जो बटन होती है वहाँ पे प्रेस करो और एक गडर लो, रबर गडर, उसको दे के जो आपकी जो क्लिप होती है, बटन होती है, उस बटन को प्रेस करके उस बटन के ऊपर रबर से आप बांध लो कोस के। उसके बाद आपकी मोबाइल पे गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाएगी। ओके, तब आपको करना क्या है, आपके बैक पे क्लिक करके उसको छोड़ देना है और स्क्रीन को रिकॉर्ड कर लेना है एडीवी स्क्रीन रिकॉर्डर से। इससे क्या होगी, आपकी जो मोबाइल के अंदर जो साउंड होगी, गेम की जो साउंड होगी, वही ओरिजिनल साउंड रिकॉर्ड होगी इस एक स्क्रीन रिकॉर्डर से। और आप जब भी गेम खेलोगी तब अब आवाज़ नहीं दे सकते हो, या आपकी दोस्त की साथ आप बात नहीं कर सकती हो। एक्चुअली उसकी आवाज़ आप सुन सकती हो, बट आपकी आवाज़ वो लोग नहीं सुन सकेगी कि माइक्रोफोन ऑफ रहेगी और गेम के अंदर जो भी साउंड होगी वो आप रिकॉर्ड कर सकती हो। अगर विश्वास नहीं होता है तो आप ट्राई करके देख सकती हो, और मैंने भी इस गेम को इसी ट्रिक से रिकॉर्ड किया हूँ। तो मैंने सोचा बहुत लोग अच्छे खेलते हैं बट वो लोग यूट्यूब पे वीडियो अपलोड नहीं करते अच्छे वीडियो होने के बाद, क्योंकि गाइस उनकी साउंड क्वालिटी अच्छी नहीं होता है। तो भाई, आप करना चाहती हो गेम प्ले वीडियो अपलोड करना चाहते हो यूट्यूब पे, तो इस ट्रिक को यूज़ कर सकते हो, काफ़ी अच्छी है।
सो ट्राई करके देखो, उसके बाद वीडियो पे कमेंट और लाइक कर देना। फिलहाल इतने में आपकी वीडियो पसंद आ गई तो लाइक कर सकते हो, और अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मौका है, क्योंकि अब बाद में तो याद नहीं रहेंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टाटा।